अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज की वीडियो में ना मैं छोटी सी एक टिप आपको शेयर कर रहा हूँ। सीवरेज मेन जो आप डालते हैं 6 इंच का या 8 इंच का जितना भी है घर का मेन सीवरेज, उसकी स्लोप निकालने का बिल्कुल ही आसान तरीका, जिससे आप बिल्कुल ईज़िली स्लोप उसकी निकाल सकते हैं। आम रूटीन में कुछ लोग राड की मदद से ठिया लगाते हैं। तो यहाँ पे ना स्टार्ट पे इसके यहाँ पे एक वाटर लेवल का निशान लगाया है, ये वाला इसका 26.5 इंच इसका, ये वाला इसका टॉप है। यहाँ से सीवरेज स्टार्ट होगा और वहाँ इसका लास्ट तक जब जाना है ना, तो उसकी स्लोप पहले ही उसकी मेंटेन हो जानी है कि कितनी आप उसको स्लोप देना चाहते हैं। तो यहाँ से इसका 26.5 यहाँ पे आ जाएगा और उसके आगे इसका लास्ट पे जाके 30 इंच है टोटल, यानी कि 3.5 इंच की इसमें हमने स्लोप देनी है। तो एक वाटर लेवल का निशान यहाँ पे आ गया स्टार्ट पे, तो बाकी एक एंड पे आएगा इधर। ये आ गया जी इसका लास्ट, यहाँ पे ये लास्ट वाला है इसका ठिया, जो यहाँ पे इसका टोटल बन रहा है जी 30 इंच। और यहाँ से लेके वहाँ तक इसका टोटल जो मार्जिन आ रहा है ना, वो आ रहा है जी 3.5 इंच इसकी टोटल स्लोप है, स्टार्ट से लेके यहाँ एंड तक। बाकी उसके नीचे ये ठिये जो आ रहे हैं, ये हर तकरीबन 5.5-6 फीट पे इसका ठिया आ रहा है। यहाँ पे रोड़ी इसकी पहले नीचे डाल दी है ये वाली जगह पे, और नीचे इसका 1.5-2 इंच का गैप छोड़ दिया है ये ठिये के नीचे। यहाँ पे नीचे इसके कंक्रीट जो ना वो आ जाएगी। अगर आप पाइप रख के इसके ऊपर कंक्रीट करते हैं तो फिर भी ये नीचे इसका आसानी से जो ना वो कंक्रीट चले जाती है, या फिर पहले कंक्रीट की बेस बना लें और उसके ऊपर पाइप रख के उसके ऊपर कर ले, वो अपनी मर्जी है। बाकी ये 9 इंच का टोटल है, साइड पे इसके एक फटा यहाँ पे लगाने के लिए 6 इंच का पाइप है, दोनों तरफ उसके कंक्रीट आ जानी है। आप भी सीवरेज इसी तरीके से रखते हैं? कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, ये वाला तरीकाकार बेहतर है या कि कोई और होना चाहिए। बाकी इसके ऊपर अभी सारी कंक्रीट का काम जितना है वो भी मुकम्मल हो गया। साइड पे इसके फटे वगैरह आ गए क्योंकि जगह उस तरह की थी, तो बाकी ये फटे साइड पे रख के इसके टोटल जितनी भी है ना इसकी फिलिंग कर दी है, कंक्रीट जितनी भी है ना वो उसको करके मैन होला इसका जो ना वो बेड इसका फाउंडेशन पहले ही फिलिंग कर दी है। अभी इसके बाद में ऊपर जो साइड वाली दीवारें हैं हौदी की वो ऊपर बनेगी, कटिंग वगैरह हो गई है इसकी। यहाँ पे इसकी 45 डिग्री इसलिए आ रही है क्योंकि ये सीवरेज थोड़ा सा साइड पे लेके जाना है, यहाँ पे लॉन वाला हिस्सा आ रहा है। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। ओके, अल्लाह हाफिज़।